बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों मेरे पास जो है ना ब्राइट 40 एम्पेयर का लिखा हुआ जो है ये वाला चार्जर आया है। तो इसमें मसला ये है कि मैंने अभी तक इसको कुछ भी चेक नहीं किया और आपको सिर्फ खोला है कि खोलने की क्या मैं वीडियो बनाऊं। तो इसको खोल के मैंने चेक बिल्कुल नहीं किया। तो पहले ज़ीनर चेक करते हैं। ये शार्ट निकला और यहाँ पे देखते हैं ये भी मोसफेट शार्ट है और ये भी शार्ट है। ये अक्सर क्या होता है कि ऐसी शार्ट होने की वजह से UC 3843 शार्ट होने की वजह से भी ये मसला आ सकता है। तो अभी चेक करते हैं कि अभी भी हमारा मसला शॉर्टेज पे है या नहीं है। तो देखें यहाँ पे जो है ये शार्ट नहीं है। अभी मोसफेट चेक करते हैं। मोसफेट शार्ट बता रहे हैं, हाँ मोसफेट दोनों ही शार्ट बता रहे हैं। और AC को ही चेक कर लेते हैं। मेरा चेक करने का तरीका ये है कि ये 1 2 3 4 और 5 नंबर की राउंड होती है इसकी। 6 और 7 जो है 6 जो है वो स्विचिंग होती है। तो ये ख़राब है, ठीक है, तो बिल्कुल ख़राब है। ये 6 नंबर जो है वो स्विचिंग, 7 नंबर VCC होती है। तो अभी जो है यहाँ पे चेक करते हैं ये तो ठीक है। और मोसफेट को चेक करते हैं, ये शॉर्ट बता रहा है और ये वाला भी शॉर्ट बता रहा है। तो इसको खोल लेते हैं कि दोनों शॉर्ट हैं या एक ना एक तो ठीक ही होता है। तो अक्सर जो है एक ही ख़राब होता है। तो कभी कभार दोनों भी ख़राब हो जाते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो दोनों भी ख़राब हो सकते हैं। कभी कभार एक ख़राब होता है, एक ठीक होता है। तो देखते हैं कि दोनों ही ख़राब हैं या एक है। तो अभी जो है इन दोनों को ही चेक कर लेते हैं कि ये ख़राब हैं या सही है। अक्सर एक ही ख़राब होता है, एक ठीक होता है। तो देख लेते हैं कि ये तो बिल्कुल शॉर्ट हुआ है ना, और इसको ही चेक कर लेते हैं। तो ये जो है एक ठीक है, एक ख़राब है, एक ठीक है। तो इसमें जो था एक ख़राब था, एक ठीक है। तो ये ठीक है, आप देख लें ये जो है ये वाला ठीक है। एक ख़राब था, एक ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपने ऑप्टो कपलर को भी चेक कर लेना है। यहाँ पे ना ऑप्टो कपलर को भी चेक कर लेना है कि ऑप्टो कपलर ठीक है या नहीं। और यहाँ पे एक ज़ीनियर होती है 24 वोल्ट की, उसको भी चेक कर लेना, ये भी ठीक है। तो ये सारा मामला जो है ये बिल्कुल दुरुस्त है। अभी क्या करते हैं, इसको जो है ना ये वाली और ये जो है पॉइंट वाली रजिस्ट्रेशन ये UC 3843 लगाते हैं। उसके बाद देखते हैं कि हमारी जो है स्विचिंग बनती है या नहीं। मैंने ये जो है ये UC 3843 लगा दिया। और यहाँ पे एक फ्यूज़ होता है, उसको भी चेक कर लेना। ये ख़राब है, ठीक है ना। तो आपने फ्यूज़ भी लगा लेना है।
मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि नीचे से नज़र नहीं आता और इंसान जो है कंफ्यूज हो जाता है कि यहाँ पे है ही कुछ नहीं और ये चल भी नहीं रहा, तो ये कौन सा मसला है। तो मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ कि आपने ये चीज़ें ज़रूर चेक कर लेनी चाहिए। तो इसीलिए मैं अभी जो ना फुल कैमरा जो है मैं काम कर रहा हूँ, क्योंकि एक आदमी ने कहा था कि सर आपकी जो है ना वीडियो लंबी होती है, तो क्या करें सर, अगर सब कुछ आपको रिपेयर करते हुए दिखाएं तो वीडियो तो लंबी होगी। अभी जो है इसको यहाँ पे देखते हैं, स्विच लगा के हमारी जो है वो स्विचिंग बनी या नहीं बनी। तो स्विचिंग अगर बन गई है तो मोटर लगाने के बाद ये ऑलरेडी ऑन हो जाएगा। तो मैंने जो है स्विचिंग ये लगा दी है। अभी जो है इस मीटर पे चेक करते हैं कि हमारी स्विचिंग जो है वो हो रही है या नहीं। तो इसको जो है यहाँ पे पहले 8-9 वोल्ट चेक कर लेते हैं कि हमारे 8-9 वोल्ट बन रहे हैं या नहीं। तो शायद यहाँ से भी बंद हो, तो बंद थी, तो हाई वोल्ट हमारे बने, हाँ, तो 310 वोल्ट बन गए हमारे। अभी जो है हम यहाँ पे 8-10 वोल्ट चेक करते हैं, तो माशाल्लाह ये जो है वोल्ट बिल्कुल ओके हैं। और यहाँ पे स्विचिंग देखते हैं तो 1 कुछ बन रही है, बस ठीक ही है, स्विचिंग बिल्कुल ओके आ रही है। और यहाँ पे तो ठीक है, हमारी स्विचिंग बन रही है, बिल्कुल ओके बन रही है। अभी जो है इसको मोस्टरेट लगाते हैं, मोस्टरेट लगाने के बाद जो है देखते हैं कि हमारा जो है वो सिस्टम ऑन होता है या नहीं, क्योंकि अभी जो है इसको वोल्ट वगैरह सप्लाई दे के चेक करते हैं कि हमारे जो है, मैंने इसको जो है सप्लाई दे दी है। अभी देखते हैं कि हमारे वोल्ट 309 वोल्ट बन गए। और यहाँ पे देखते हैं कि हमारे जो है वो 10-12 वोल्ट भी बन गए या नहीं बने। तो माशाल्लाह ये देखें 13 वोल्ट भी बन गए। और इसके ऊपर जो है छोटा सा बल्ब जलाकर भी देखते हैं। बल्ब पता नहीं कि मेरा कहाँ पड़ा हुआ है, तो बल्ब को मिल गया। अभी जो है मैं आपको लाइट दिखाता हूँ, आप देखिएगा कि यहाँ पे जो है ना लाइट ऑन होगी, ठीक है। तो आप देखें तो माशाल्लाह ये जो है बिल्कुल रिपेयर हो गई है। और इसको जो है इसके वोल्टेज जो हैं वो स्टोर वाले डिस्चार्ज करते हैं, उसके बाद देखेंगे कि हमारा जो है ये चार्जर बिल्कुल ऑलरेडी रिपेयर हुआ या नहीं हुआ। क्योंकि अक्सर क्या होता है कभी कभार ना, ये UC 3843 जो है ये ख़राब ही आते हैं, तो उस वजह से जो है ये स्विचिंग बहुत ज़्यादा तंग करती है और बनती भी नहीं है। और इंसान जो है परेशान रहता है कि मैंने AC भी न्यू डाला हुआ है, तो अभी जो है मेरी स्विचिंग नहीं बन रही। तो स्विचिंग, तो मैं आपको एक बात कहता हूँ, अगर आपने ये वाला काम ही करना है ना, तो आपने जो क्या करना है, आपने एक UC 3843 जो है ओके चेक करके रखने, जितने भी आपके पास पड़े हों चेक करके रखने हैं।
चेक करके रखेंगे तो उसके बाद जो है आपको परेशानी नहीं होगी। तो मेरे पास जो है ऐसे चेकिंग वाले UC 3843 पड़े रहते हैं, तो मैं उनको जो है लगाकर पहले कर जो मुझे तंग करे ना, तो मैं उसको लगाकर चेक कर लेता हूँ कि आया ये जो है ये ठीक है या नहीं है। तो जब वो मुझे तसल्ली हो जाती है तब मैं जो है दूसरे कंपोनेंट लगाकर ओके करके दे देता हूँ, क्योंकि इससे परेशानी नहीं होती। तो अभी जो है मैं इसको सोल्डर कर रहा हूँ, ठीक है। सोल्डर करने के बाद जो है इसको बल्ब लगा कर चेक करेंगे। उसके बाद इसको जो है स्विच लगाते हैं। स्विच लगाने के बाद बल्ब वगैरह से ट्राई करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो है ये वाला काम सक्सेस है या अभी। तो माशाल्लाह ये देखें लाइट आपको नज़र आ रही होगी। तो हमारा जो है काम वो सक्सेस हो गया है। तो माशाल्लाह ये जो है बिल्कुल रिपेयर हो गया है। और इसको जो है अभी पैक करते हैं। इसको इसके वोल्टेज डिस्चार्ज करने के बाद तो अभी जो है मैं इसको दोबारा से सेट करता हूँ। ये छोटे मोटे टाँके टूके टूटते ही रहते हैं। आपने बिल्कुल परेशान बिल्कुल नहीं होना कि ये क्यों टूटते। तो ये अक्सर जो है ना ये टूटते रहते हैं। और फिर हम तो ये मैं इसीलिए आपको दिखा रहा हूँ कि आप शायद समझते हैं कि ये कुछ नहीं होता। लगाते लगाते भी टाँके टूट जाते हैं और फिट करके बैठते हैं तब सप्लाई नहीं चलती, कोई ना कोई तार टूटी हुई निकल आती है। तो इसीलिए जो है ना मैंने आपको ये कैमरा बंद नहीं किया। और क्योंकि हम जब बनाते हैं ना वीडियो तो कुछ ना कुछ जो है यानी कि आपको बोर्ड बनाकर दिखा दिया, उसके बाद जो है तारें टूट गई कुछ हो गया तो वो इसका जो है हम आपको नहीं दिखाते। तो अभी जो है आपने देखा कि वो जो तारें थी वो टूट गई थी। तो ऐसे मसले अक्सर हमारे साथ आते रहते हैं, तो आपके साथ भी आते होंगे। और ये नहीं समझना कि हमारे पास जो है काम वो थोड़ा सा आता है। कभी कभार जो है ना इतना थोड़ा सा आता है कि बस कुछ बनाने के बाद जो है हमारा चालू हो जाता है या टाँका कोई टूटा हुआ होता है। तो ये देखें बिल्कुल ओके हो गया है 13.9 वोल्ट। तो माशाल्लाह आप अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। इसके बारे में अगर कोई भी आपको मालूमात चाहिए तो आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट पे भी बात कर सकते हैं।
अपना ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।